दोस्तों, नेचर, प्राकृतिक नेचर जो हमें देता है वो फिर से हमसे ले लेता है। तो आप इसी बात पर गुमान न करें और लोगों की सेवा करते रहें, बिकॉज सर्विस टू ह्यूमन इज सर्विस टू गॉड। अगर आप किसी इंसान की सेवा करते हो तो समझ लीजिए आप परमेश्वर, भगवान, जिसको भी आप मानते हैं उनकी सेवा कर रहे हो। आज नहीं तो कल ये नेचर जो हमें दिया है ये फिर से नेचर हमसे वापस ले लेगा। धन्यवाद।